हाँ भाई, तो जैसा कि आपने पिछली वीडियो में देखा, हमारी छत कंप्लीट हो ही चुकी थी और ये जो आप कॉर्नर देख रहे हो, यहाँ आने वाले हैं दो अतरंगी गेट जो कि बाहर की तरफ, और यही एंट्रेंस भी होने वाली है। जब तक हमारी टीम बची हुई वेल्डिंग कंप्लीट कर रही थी, तब तक हम चल देते हैं थोड़ा और सामान लेने, क्योंकि अब होगा मेटल शीट्स का काम चालू। और अब हमारी फ्रेम पूरी कंप्लीट हो चुकी है और कुछ इस तरह की दिख रही है। ये रहा फ्रेम का एक डिटेल्ड लुक। मेटल शीट्स आ ही गई थी, तो हमने सोचा बचे हुए टाइम में क्यों ना एक कॉर्नर ही बना लिया। तो जल्दी से एक्स्ट्रा निकली हुई वेल्डिंग को हम ग्राइंडर से घिस लेते हैं और फाइनल मेजरमेंट से थोड़ी सी शीट बड़ी रखकर उसको हम लगाना शुरू कर देते हैं, ताकि शीट को पकड़ने में थोड़ी सी आसानी हो जाए। थोड़ी बहुत जुगाड़े लगाने के बाद हम जैसे तैसे चद्दर को गोलाई के हिसाब से ढाल ही लेते हैं। और ये कॉर्नर अब कुछ ऐसा दिखने लगा था। तो कॉर्नर को फाइनल करके अब बारी थी एक्स्ट्रा निकली हुई शीट को काटने की। एक्स्ट्रा शीट काटने के बाद अब हम शुरू करते हैं ऊपर का 3D बोल बनाने का। अंधेरा ज्यादा हो जाने की वजह से वेल्डिंग अब अच्छे से नहीं हो पा रही। 3D बोल को आधा कंप्लीट करने के बाद हम आज का काम यहीं पर रोक देते हैं और आज का काम हमारा कुछ ऐसा दिख रहा है। अगले आने वाले पार्ट के लिए हमें फॉलो जरूर से करना। और ये था हमारा Day 5 ऑफ मेकिंग अ फूड वैन इन नेक्स्ट 30 days।